धरती सुनहरी अंबर नीला, हर मौसम रंगीला। ऐसा देश है मेरा, हो ऐसा देश है मेरा। इस देश में बहती है गंगा, इस देश की मिट्टी है चंदन। इस देश में बहती है गंगा, इस देश की मिट्टी है चंदन। सनोज कुमार पासवान की तरफ से नगर पंचायत पातेपुर के हर एक मतदाता को तहे दिल से हार्दिक अभिनंदन। टूटी सड़क हो गांव में तो ठेस लगेगा पाँव में। अगर इस बार भी चूक गए चुनाव में तो विकास कैसे होगा गांव में। जी हाँ प्यारे साथियों, माता बहनों, वक्त है चुनाव का। सोच समझकर मतदान करना है। एक ऐसे व्यक्तित्व का चुनाव करना है जो आपके नगर पंचायत पातेपुर का सर्वांगीण विकास करा सके। और नगर पंचायत पातेपुर का सर्वांगीण विकास हेतु आप मुख्य पार्षद पद पर एक अच्छे व्यक्तित्व का चुनाव करना है। एक ऐसे व्यक्ति को मुख्य पार्षद बनाना है जो चौमुखी विकास करा सके, जन जन को एक सूत्र में बांधकर आगे ले चल सके। तो ऐसे में आपके बीच आए हैं सनोज कुमार पासवान। जी हाँ, सनोज कुमार पासवान जो नगर पंचायत पातेपुर से मुख्य पार्षद पद की सुयोग, कर्मठ, ईमानदार, शिक्षित एवं युवा उम्मीदवार हैं। चुनाव चिन्ह है टाइपराइटर छाप। टाइपराइटर छाप, टाइपराइटर छाप, टाइपराइटर छाप। जी हाँ प्यारे साथियों, माता बहनों, तो आइए इस बार टाइपराइटर छाप के सामने का बटन दबाना है और सनोज कुमार पासवान को ही नगर पंचायत पातेपुर का मुख्य पार्षद पद पर विजय दिलाना है। छूटल बढ़ल इंदाराया बात सबके दिलाई तू, महटी से पक्का के घर बनावई तू। छूटल बढ़ल इंदाराया बात सबके दिलाई तू, महटी से पक्का के घर बनावई। याद रखे प्यारे साथियों, माता बहनों, टाइपराइटर छाप की निशानी सबसे नीचे आपको 11वें नंबर पर दिखेगा। जी हाँ, तो क्रम संख्या 11 पर यानी ईवीएम मशीन की क्रम संख्या 11 टाइपराइटर छाप के सामने नीला बटन दबाकर सनोज कुमार पासवान को मुख्य पार्षद पद के लिए विजयी बनावे। जी हाँ, वही टाइपराइटर छाप जिसे आप कोर्ट कचहरी में लिपिकों को लिखते हुए देखे होंगे। जी हाँ, टाइप करने वाला मशीन, वही टाइपराइटर छाप। जी हाँ, उसी टाइपराइटर छाप के सामने का नीला बटन दबाएं और इस बार नगर पंचायत पातेपुर के लिए मुख्य पार्षद पद पर सनोज कुमार पासवान को ही विजय दिलाएं। तो आइए इस बार सोच समझकर मतदान करें। नगर पंचायत पातेपुर के लिए मुख्य पार्षद पद पर सनोज कुमार पासवान को ही विजयी बनावें। सनोज कुमार पासवान जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद। सनोज कुमार पासवान जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद। टाइपराइटर छाप जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद। टाइपराइटर छाप जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद। पातेपुर नगर पंचायत के मतदाता मालिक जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद। पातेपुर नगर पंचायत के मतदाता मालिक जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद। छात्र नौजवान जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद। मजदूर किसान भाई जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद। मतदाता मालिक जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद। सनोज भैया के अब की जितावे के बा, मुख्य पार्षद उनके बनावे के बा। सनोज भैया के अब की जितावे के बा, मुख्य पार्षद इनके बनावे के बा। लोग सब दी ध्यानिया हो, ध्यानिया हो। सुनी चाचा चाची भैया बहिनिया हो, टाइपराइटर पर दबाई हो बटनिया हो, तब क्षेत्र में विकास होई बढ़िया हो। टाइपराइटर पर दबाई हो बटनिया हो। वक्त
बदला मौसम बदला बदलते देखा है बेईमान को, वक्त बदला मौसम बदला बदलते देखा है बेईमान को, लेकिन आज तक किसी ने बदलते नहीं देखा सनोज कुमार पासवान के ईमान को। जात पर न पात पर, जात पर न पात पर, बटन दबाना है सिर्फ टाइपराइटर छाप पर। जी हाँ, सबसे कर्मठ, सुयोग, समाज सेवी, ईमानदार मुख्य पार्षद पद के प्रत्याशी हैं सनोज कुमार पासवान, जिनका चुनाव चिन्ह है टाइपराइटर छाप। टाइपराइटर छाप, टाइपराइटर छाप। टाइपराइटर छाप ईवीएम मशीन के क्रम संख्या 11 पर अंकित है। तो टाइपराइटर छाप पे बटन दबाना है और इस बार अपने युवा नेता सनोज कुमार पासवान को ही नगर पंचायत पातेपुर का मुख्य पार्षद पद पर विजय दिलाना है। तो आइए इस बार सोच समझकर मतदान करें। नगर पंचायत पातेपुर के लिए मुख्य पार्षद पद पर सनोज कुमार पासवान को ही विजयी बनावें। सनोज कुमार पासवान जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, सनोज कुमार पासवान जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, टाइपराइटर छाप जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, टाइपराइटर छाप जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, पातेपुर नगर पंचायत के मतदाता मालिक जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, पातेपुर नगर पंचायत के मतदाता मालिक जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, छात्र नौजवान जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, मजदूर किसान भाई जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, मतदाता मालिक जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद। निहोरा बहाते है चली न साथे है सनोज भैया के जिताबे के पहले हवादा पका इरादा क्षेत्र अपन चमकाबे के। ए चाची ए चाचा निहोरा बहाते है चली न साथे है सनोज भैया के जिताबे के पहले हवादा पका इरादा क्षेत्र के पूरा चमकाबे के। गोली गोली रोड बना बाबे के बाहो बेटा हूँ बेराउर कोनो गैर हमें थोड़ी। सनोज भैया के जिताबे के बाहो मुख्य पार्षद बनाबे के बाहो टाइपराइटर न भुलाबे के बाहो बटन ओही पर दबाबे के बाहो। अच्छे लोग अच्छी सोच अच्छा परिणाम, अच्छे लोग अच्छी सोच अच्छा परिणाम, ना कोई जाति ना कोई धर्म, हमें तो चाहिए आपका संग, ये कहना है सनोज कुमार पासवान का, जिनका चुनाव चिन्ह है टाइपराइटर छाप। जी हाँ प्यारे साथियों, माताएं बहनों, यदि आप चाहते हैं कि नगर पंचायत पातेपुर का सर्वांगीण विकास हो, नगर पंचायत पातेपुर के कोना कोना तक पक्की सड़कें हो, घर घर में बिजली पानी सुचारू रूप से पहुँचे, हर गरीब गुरबा को योजनाओं का लाभ मिले, वृद्धा पेंशन, विधवा पेंशन, विकलांग पेंशन, किसी भी प्रकार के पेंशन से वंचित लोगों को जो कई वर्षों से इन योजनाओं के लाभ के लिए जूझ रहे हैं और उनका काम नहीं हो रहा है। सनोज कुमार पासवान का कहना है कि मुख्य पार्षद पद पर विजयी प्राप्त करेंगे तो जन जन तक योजनाओं की जानकारी पहुंचाएंगे और उन योजनाओं का लाभ लोगों तक पहुंचाएंगे। कि मुख्य पार्षद पद पर विजय प्राप्त करने के तुरंत बाद ही लोगों का ये काम सबसे पहले कराएंगे। जी हाँ, नई नई योजनाओं की जानकारी लोगों तक पहुंचाएंगे और योजनाओं को धरातल पर उतारकर ग्राम के अंदर लघु एवं कुटीर उद्योगों की स्थापना कराकर बेरोजगारी दूर कराया जाएगा। पंचायत में स्वच्छता पर विशेष ध्यान दिया जाएगा और नगर पंचायत पातेपुर के अंतर्गत जितने भी जलाशय हैं सभी का सौंदर्यीकरण कराया जाएगा। स्ट्रीट लाइट से वंचित जगहों पे स्ट्रीट लाइट लगेंगी।
जी हाँ, नली गली का समुचित समाधान होगा। तो आइए इन सब नेक इरादों के साथ आपके बीच आए हैं सनोज कुमार पासवान, जिनका चुनाव चिन्ह है टाइपराइटर छाप। इस टाइपराइटर से कोर्ट कचहरी में आप लोगों ने टाइप करते हुए लोगों को देखा होगा। ये टाइप करने वाला मशीन होता है। जी हाँ, तो एकदम पहचान लीजिएगा, ईवीएम मशीन के सबसे नीचे क्रम संख्या 11 टाइपराइटर छाप के सामने नीला बटन दबाकर सनोज कुमार पासवान को मुख्य पार्षद पद के लिए विजयी बनावे। सनोज कुमार पासवान जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, सनोज कुमार पासवान जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, टाइपराइटर छाप जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, टाइपराइटर छाप जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, बातेपुर नगर पंचायत के मतदाता मालिक जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, बातेपुर नगर पंचायत के मतदाता मालिक जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, छात्र नौजवान जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, मजदूर किसान भाई जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, मतदाता मालिक जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद। सनोज कुमार के जिताई हा भैया ना भूलई हा। सनोज कुमार के जिताई हा भैया ना भूलई हा। टाइपराइटर छापन सनिया बटन दबाई हा। टाइपराइटर छापन सनिया बटन दबाई हा। जी हाँ प्यारे साथियों, माता बहनों, चुनावी बिगुल बज गया है। इस चुनावी घमासान में आपको सोच समझकर मतदान करना है। एक ऐसे ईमानदार प्रत्याशी को नगर पंचायत पातेपुर का मुख्य पार्षद बनाना है जो योजनाओं को जरूरतमंदों तक पहुंचा सके। जी हाँ प्यारे साथियों, माताओं एवं बहनों, नगर पंचायत पातेपुर के मुख्य पार्षद पद के लिए सबसे सुयोग, कर्मठ, ईमानदार युवा प्रत्याशी हैं सनोज कुमार पासवान। चुनाव चिन्ह है टाइपराइटर छाप, टाइपराइटर छाप, टाइपराइटर छाप। टाइपराइटर छाप के सामने का नीला बटन दबाएं और इस बार सनोज कुमार पासवान को ही मुख्य पार्षद पद पर विजय दिलाएं, क्योंकि सनोज कुमार पासवान सुख दुख में आपके कदम से कदम मिलाकर चलने का काम करते हैं। जी हाँ, समाज सेवा में सबसे आगे रहने वाले व्यक्ति हैं सनोज कुमार पासवान। तो आइए, सनोज कुमार पासवान का चुनाव चिन्ह है टाइपराइटर छाप, टाइपराइटर छाप, टाइपराइटर छाप। टाइपराइटर छाप पे बटन दबाना है और इस बार सनोज कुमार पासवान को ही नगर पंचायत पातेपुर का मुख्य पार्षद पद पर विजय दिलाना है। याद रखें प्यारे साथियों, माता बहनों, टाइपराइटर छाप की निशानी ईवीएम मशीन के क्रम संख्या 11 टाइपराइटर छाप के सामने नीला बटन दबाकर सनोज कुमार पासवान को मुख्य पार्षद पद के लिए विजयी बनावे। सनोज कुमार पासवान जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, सनोज कुमार पासवान जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, टाइपराइटर छाप जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, टाइपराइटर छाप जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, बातेपुर नगर पंचायत के मतदाता मालिक जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, बातेपुर नगर पंचायत के मतदाता मालिक जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, छात्र नौजवान जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, मजदूर किसान भाई जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, मतदाता मालिक जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद। जनता के सेवा करब तन मन धन से, कबहू न पीछा हटब अपना वचन से। जनता के सेवा करब तन मन धन से, कबहू न
भैया सभे करी हो सपोर्ट हो हाथ जोड़ी मांगो तानी वोट ये चाचा सभे करी हो सपोर्ट हो। याद रखे प्यारे साथियों, माता बहनों, टाइपराइटर छाप की निशानी सबसे नीचे आपको 11वें नंबर पर दिखेगा। जी हाँ, तो क्रम संख्या 11 पर यानी ईवीएम मशीन के क्रम संख्या 11 टाइपराइटर छाप के सामने नीला बटन दबाकर सनोज कुमार पासवान को मुख्य पार्षद पद के लिए विजयी बनावे। जी हाँ, वही टाइपराइटर छाप जिसे आप कोर्ट कचहरी में लिपिकों को लिखते हुए देखे होंगे। जी हाँ, टाइप करने वाला मशीन वही टाइपराइटर छाप। जी हाँ, उसी टाइपराइटर छाप के सामने का नीला बटन दबाएं और इस बार नगर पंचायत पातेपुर के लिए मुख्य पार्षद पद पर सनोज कुमार पासवान को ही विजय दिलाएं। तो आइए इस बार सोच समझकर मतदान करें। नगर पंचायत पातेपुर के लिए मुख्य पार्षद पद पर सनोज कुमार पासवान को ही विजयी बनावें। सनोज कुमार पासवान जिंदाबाद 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 सनोज कुमार पासवान जिंदाबाद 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 टाइपराइटर छाप जिंदाबाद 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 टाइपराइटर छाप जिंदाबाद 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 पातेपुर नगर पंचायत के मतदाता मालिक जिंदाबाद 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 पातेपुर नगर पंचायत के मतदाता मालिक जिंदाबाद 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 छात्र नौजवान जिंदाबाद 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 मजदूर किसान भाई जिंदाबाद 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 मतदाता मालिक जिंदाबाद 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 सनोज भैया के अब की जितावे के बा मुख्य पार्षद उनके बनावे के बा। सनोज भैया के अब की जितावे के बा मुख्य पार्षद उनके बनावे के बा। रउआ लोग सब देही ध्यानिया हो ध्यानिया हो। सुनी चाचा चाची भैया बहिनिया हो टाइपराइटर पर दबाई हो बटनिया हो तब क्षेत्र में विकास होई बढ़िया हो टाइपराइटर पर दबाई हो बटनिया हो। वक्त बदला मौसम बदला बदलते देखा है बेईमान को। वक्त बदला मौसम बदला बदलते देखा है बेईमान को, लेकिन आज तक किसी ने बदलते नहीं देखा सनोज कुमार पासवान के ईमान को। जात पर न पात पर जात पर न पात पर बटन दबाना है सिर्फ टाइपराइटर छाप पर। जी हाँ, सबसे कर्मठ सुयोग समाज सेवी ईमानदार मुख्य पार्षद पद के प्रत्याशी हैं सनोज कुमार पासवान, जिनका चुनाव चिन्ह है टाइपराइटर छाप। टाइपराइटर छाप टाइपराइटर छाप टाइपराइटर छाप ईवीएम मशीन के क्रम संख्या 11 पर अंकित है। तो टाइपराइटर छाप पे बटन दबाना है और इस बार अपने युवा नेता सनोज कुमार पासवान को ही नगर पंचायत पातेपुर का मुख्य पार्षद पद पर विजय दिलाना है। तो आइए इस बार सोच समझकर मतदान करें। नगर पंचायत पातेपुर के लिए मुख्य पार्षद पद पर सनोज कुमार पासवान को ही विजयी बनावें। सनोज कुमार पासवान जिंदाबाद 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 सनोज कुमार पासवान जिंदाबाद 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 टाइपराइटर छाप जिंदाबाद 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 टाइपराइटर छाप जिंदाबाद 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 पातेपुर नगर पंचायत के मतदाता मालिक जिंदाबाद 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 पातेपुर नगर पंचायत के मतदाता मालिक जिंदाबाद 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 छात्र नौजवान जिंदाबाद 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 मजदूर किसान भाई जिंदाबाद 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 मतदाता मालिक जिंदाबाद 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 निहोरा बाटे चली न साथे सनोज भैया के जितावे के पहले हवादा पक्का इरादा क्षेत्र अपन चमकावे के। ए चाची
ए चाचा निहोरा बहाते चली न साथे सोनो जब भैया के जिताबे के पहले हवा दा पक्का इरादा क्षेत्र के पूरा चमकाबे के गली गली रोड बना बाबे के बाहो बेटा हम बेराउर कोनो गैर हमें थोड़ी सोनो जब भैया के जिताबे के बाहो मुख्य पार्षद बनाबे के बाहो टाइपराइटर न भुलाबे के बाहो बटन ओही पर दबाबे के बाहो अच्छे लोग अच्छी सोच अच्छा परिणाम अच्छे लोग अच्छी सोच अच्छा परिणाम ना कोई जाति ना कोई धर्म हमें तो चाहिए आपका संग ये कहना है सनोज कुमार पासवान का जिनका चुनाव चिन्ह है टाइपराइटर छाप। जी हाँ प्यारे साथियों माता बहनों यदि आप चाहते हैं कि नगर पंचायत पातेपुर का सर्वांगीण विकास हो नगर पंचायत पातेपुर के कोना कोना तक पक्की सड़कें हो घर घर में बिजली पानी सुचारू रूप से पहुँचे हर गरीब गुरबा को योजनाओं का लाभ मिले वृद्धा पेंशन विधवा पेंशन विकलांग पेंशन किसी भी प्रकार के पेंशन से वंचित लोगों को जो कई वर्षों से इन योजनाओं के लाभ के लिए जूझ रहे हैं और उनका काम नहीं हो रहा है। सनोज कुमार पासवान का कहना है कि मुख्य पार्षद पद पर विजयी प्राप्त करेंगे तो जन जन तक योजनाओं की जानकारी पहुंचाएंगे और उन योजनाओं का लाभ लोगों तक पहुंचाएंगे। कि मुख्य पार्षद पद पर विजय प्राप्त करने के तुरंत बाद ही लोगों का ये काम सबसे पहले कराएंगे। जी हाँ नई नई योजनाओं की जानकारी लोगों तक पहुंचाएंगे और योजनाओं को धरातल पर उतारकर ग्राम के अंदर लघु एवं कुटीर उद्योगों की स्थापना कराकर बेरोजगारी दूर कराया जाएगा। पंचायत में स्वच्छता पर विशेष ध्यान दिया जाएगा और नगर पंचायत पातेपुर के अंतर्गत जितने भी जलाशय हैं सभी का सौंदर्यीकरण कराया जाएगा। स्ट्रीट लाइट से वंचित जगहों पे स्ट्रीट लाइट लगेंगी। जी हाँ नली गली का समुचित समाधान होगा। तो आइए इन सब नेक इरादों के साथ आपके बीच आए हैं सनोज कुमार पासवान जिनका चुनाव चिन्ह है टाइपराइटर छाप। इस टाइपराइटर से कोर्ट कचहरी में आप लोगों ने टाइप करते हुए लोगों को देखा होगा। ये टाइप करने वाला मशीन होता है। जी हाँ तो एकदम पहचान लीजिएगा ईवीएम मशीन के सबसे नीचे क्रम संख्या 11 टाइपराइटर छाप के सामने नीला बटन दबाकर सनोज कुमार पासवान को मुख्य पार्षद पद के लिए विजयी बनावे। सनोज कुमार पासवान जिंदाबाद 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 सनोज कुमार पासवान जिंदाबाद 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 टाइपराइटर छाप जिंदाबाद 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 टाइपराइटर छाप जिंदाबाद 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 पातेपुर नगर पंचायत के मतदाता मालिक जिंदाबाद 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 पातेपुर नगर पंचायत के मतदाता मालिक जिंदाबाद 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 छात्र नौजवान जिंदाबाद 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 मजदूर किसान भाई जिंदाबाद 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 मतदाता मालिक जिंदाबाद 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 सनोज कुमार के जिताई हा भैया ना भूलई हा सनोज कुमार के जिताई हा भैया ना भूलई हा टाइपराइटर छापन सनिया बटन दबाई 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 हा। जी हाँ प्यारे साथियों
माता बहनों, चुनावी बिगुल बज गया है। इस चुनावी घमासान में आपको सोच समझकर मतदान करना है। एक ऐसे ईमानदार प्रत्याशी को नगर पंचायत पातेपुर का मुख्य पार्षद बनाना है जो योजनाओं को जरूरतमंदों तक पहुंचा सके। जी हाँ प्यारे साथियों, माताओं एवं बहनों, नगर पंचायत पातेपुर के मुख्य पार्षद पद के लिए सबसे सुयोग, कर्मठ, ईमानदार युवा प्रत्याशी हैं सनोज कुमार पासवान। चुनाव चिन्ह है टाइपराइटर छाप, टाइपराइटर छाप, टाइपराइटर छाप। टाइपराइटर छाप के सामने का नीला बटन दबाएं और इस बार सनोज कुमार पासवान को ही मुख्य पार्षद पद पर विजय दिलाएं, क्योंकि सनोज कुमार पासवान सुख दुख में आपके कदम से कदम मिलाकर चलने का काम करते हैं। जी हाँ, समाज सेवा में सबसे आगे रहने वाले व्यक्ति हैं सनोज कुमार पासवान। तो आइए, सनोज कुमार पासवान का चुनाव चिन्ह है टाइपराइटर छाप, टाइपराइटर छाप, टाइपराइटर छाप। टाइपराइटर छाप पे बटन दबाना है और इस बार सनोज कुमार पासवान को ही नगर पंचायत पातेपुर का मुख्य पार्षद पद पर विजय दिलाना है। याद रखें प्यारे साथियों, माता बहनों, टाइपराइटर छाप की निशानी ईवीएम मशीन के क्रम संख्या 11 टाइपराइटर छाप के सामने नीला बटन दबाकर सनोज कुमार पासवान को मुख्य पार्षद पद के लिए विजयी बनावे। सनोज कुमार पासवान जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, सनोज कुमार पासवान जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, टाइपराइटर छाप जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, टाइपराइटर छाप जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, पातेपुर नगर पंचायत के मतदाता मालिक जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, पातेपुर नगर पंचायत के मतदाता मालिक जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, छात्र नौजवान जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, मजदूर किसान भाई जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, मतदाता मालिक जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, जनता के सेवा करब तन मन धन से, को बहु न पीछा हटम अपना वचन से। जनता के सेवा करब तन मन धन से, को बहु न पीछा हटम अपना वचन से। बोहे प्रेम धारा, बोले भाईचारा, सब लोग के हम बनी, सब लोग हमारा है। साथ दी होके एकजुट ये भैया सभे करी हो सपोर्ट हो, हाथ जोड़ी मांगो तहनी वोट, ये चाचा सभे करी हो सपोर्ट हो।